हेलो एंड वेलकम टू ऑनलाइन अड्डा फॉर स्टडी वन स्टेप अहेड फॉर लर्निंग। दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। कि दोस्तों आप सभी को पता होना था शिक्षक भर्ती परीक्षा को लेकर और अन्य भर्तियों को लेकर आप सभी को सारी अपडेट प्रोवाइड कर दी जाती है ऑनलाइन अड्डा फॉर स्टडी चैनल के माध्यम से। एक बार फिर से मैं आप सभी के बीच हाजिर हूँ, जहाँ पे हम 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा के बारे में बात करेंगे। क्योंकि दोस्तों पूरे देश के अंदर 69,000 मुद्दा जो है वो छाया हुआ है। क्यों छाया है इस बात को लेकर ही बात करेंगे। साथ में दिवाली से पहले ऑर्डर रिजर्व के लिए कल मैंने दोस्तों आप सभी को बोला था कि भाई यूपी टीईटी से पहले हमारी जो भर्ती है वो संपन्न हो जाएगी। तो इसी बात को लेकर दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, दिवाली से पहले हमारे पास ऑर्डर रिजर्व के लिए 8 दिन है। इतनी कोई परेशानी नहीं है। काफ़ी लोग परेशान दिखाई दे रहे थे कि भाई दिवाली की छुट्टी शुरू हो जाएंगी तो सर कैसे ऑर्डर रिजर्व होगा, तो उस पर ही बात करने वाला हूँ। साथ में यूपी टीईटी 2019 में जो बदलाव हुए हैं उस पर बात करेंगे। सबसे अहम बदलाव तो ये हुआ दोस्तों, फिर से बेरोजगार छात्रों की थोड़ी सी जेब यहाँ पर ढीली हो जाएगी। मतलब कहने का थोड़ा सा दोस्तों फीस में बदलाव किया गया है। अब ऑब्वियसली बात है दोस्तों, आपने जब थंबनेल देखा होगा तो फीस कम तो नहीं की है, फीस बढ़ा दी गई है। और साथ में शिक्षा नीति पर अमल हुआ है तो दोस्तों नवंबर में ये भी लागू होने वाली है, जो कि एक दोस्तों सबसे बड़ा सवाल है कि क्या उत्तर प्रदेश में अगर ये लागू होगी तो किस तरीके से भर्तियों का संचालन किया जाएगा। तो सबसे पहले बात 69,000 पे करेंगे। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है और उस अनाउंसमेंट के बाद सारी अपडेट को हम कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को एक फॉर्म फिल करवाया गया था, जो कि कुछ इस प्रकार था। मैं आप सभी को दिखा देता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा आपको शेयर करना है जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस फॉर्म को भरें। 60-65 पे कितना गुणांक सेफ है, 40-45 पे कितना है, जानने के लिए दोस्तों आपको एक फॉर्म फिल करना है। और अगर आप दोस्तों इस फॉर्म को फिल करेंगे तो आपसे क्या क्या मांगा जाएगा, क्या क्या नहीं मांगा जाएगा, वो भी मैं आप सभी को बता देता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं है दोस्तों, सिर्फ आपको यहाँ पर अपना फुल नेम, कैटेगरी डालनी है। कैटेगरी आपकी जनरल, SC ST OBC जो भी है, और साथ में आपको इस डिस्ट्रिक्ट डालनी है। और जो लोग PH कैटेगरी से, एक्स सर्विसमैन से हैं, या फिर मैं कहूँगा फ्रीडम फाइटर हैं, वो अपनी डिस्ट्रिक्ट के साथ में दोस्तों अपनी FF लिख सकते हैं या फिर PH लिख सकते हैं, तो जिससे कि उनको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर दोस्तों उनको कैटेगरी सिलेक्ट कर लेनी, जो भी कैटेगरी है। सुपर टेट के मार्क्स दोस्तों उनको बता देने कितने उनके मार्क्स आए हैं। साथ में उनको अपना गुणांक बताना है। गुणांक के साथ में उनको अपना कोर्स भी सिलेक्ट कर लेना है, जो आप सभी के सामने है। जब दोस्तों आप इन सभी फील्ड को मतलब फिल कर देंगे, फिल करने के बाद में आपको लास्ट में सबमिट बटन दबाना है। मैंने कल ये भर के दिखा दिया था, आज इसलिए नहीं दिखा रहा हूँ जिससे कि दोस्तों दोबारा से मेरे नाम से एक और भर जाएगा, वो कोई फायदा नहीं होगा। तो बढ़ते हैं दोस्तों अपनी अगली अपडेट पर। तो आप सभी दोस्तों इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा इस फॉर्म को भरें, जिससे कि दोस्तों आपको एक एक्यूरेट आंकड़ा पता चल पाए। कल कुछ लोग पूछ रहे थे कितने हुए, तो दोस्तों अगर मैं आपको बताऊंगा तो आप शॉक्ड हो जाएंगे। अभी तक सिर्फ 3,000 लोगों ने इस फॉर्म को भरा है। बाकियों ने क्यों नहीं भरा है, कब तक भरेंगे, इनके लिए इंतजार करना पड़ेगा। इसलिए थोड़ा सा दोस्तों हर बार इसको प्रमोट करना पड़ रहा है, क्योंकि आपके लिए ही किया जा रहा है। तो 69 शिक्षक भर्ती मुद्दा दोस्तों कल ABP न्यूज़ पर उठाया गया। इस बात को लेकर मैं बताऊँ, कम से कम 12 से 13 मिनट तक दोस्तों संजीदगी के साथ दोस्तों वहाँ पर बात की गई। हर एक छात्र को दोस्तों वहाँ कवर किया गया, उनको उनकी बातों को सुना गया, फिर इस मुद्दे को उठाया गया। इसका लिंक दोस्तों मैंने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया है, कमेंट बॉक्स में भी दिया, आप उसको पूरा वीडियो देख सकते हैं। मैं यहाँ पे अभी नहीं दिखा सकता हूँ। तो दोस्तों उस मुद्दे को जब नेशनल मीडिया के ऊपर दोस्तों इस मुद्दा उठाया गया ना 69,000 का, तो जैसा कि दोस्तों आप सही होता है क्योंकि स्टेट लेवल की न्यूज़ होती है, और वहाँ पर जब ये मुद्दा जाता है तो वो सिर्फ एक स्टेट तक ही सीमित रहता है। लेकिन जब दोस्तों ये नेशनल लेवल पर मुद्दा पहुँच जाता है तो नेशनल मीडिया पर जाने से दोस्तों पूरे के पूरे देश के अंदर ये मुद्दा पहुंचता है। कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश सरकार की किरकिरी भी होती है, और होनी भी चाहिए। पिछले 9 महीने से 4,10,000 अभ्यर्थी परेशान है। कल तो उन्होंने एक बात बहुत अच्छी कही कि भाई यहाँ पर MP MLA का जब चुनाव होता है तो उनकी सीटें खाली नहीं रह सकती, लेकिन सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के पद क्यों खाली रह जाते हैं। उनका एक समय सीमा होती है कि भाई अगर आपका जो चुनाव होगा 5 साल बाद होगा, चुनाव होने के बाद में आपका रिजल्ट इतनी तारीख को घोषित होगा, घोषित भी हो जाता है, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती, कोई कोर्ट नहीं जाता, कोई कुछ नहीं होता। यहाँ पे उत्तर प्रदेश में क्या हो रहा है कि भाई भर्ती होने के बाद में कोई कोर्ट पहुंच जाता है और कोई कोर्ट से बाहर आ जाता है, फिर भर्तियां लटकी रहती हैं। तो कहीं ना कहीं दोस्तों काफ़ी लंबे समय से नेशनल मीडिया 12-13 मिनट का मुद्दा अभी तक तो नहीं उठाया गया था 69,000 का। लगातार उम्मीद कर रहे थे कि दोस्तों बड़े से बड़ा न्यूज़ चैनल इस बात को उठाए, और अगर ये बात उठती तो कहीं ना कहीं काफ़ी पॉजिटिव रहता। तो इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए दोस्तों अब 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा कल मैंने आपको बता दिया था कि UP TET से तो पहले दोस्तों समाप्त हो जाएगी, जैसे ही कोर्ट से बाहर निकलेगी। जल्द दोस्तों भर्ती जो पटरी पर लौटने वाली है। सवाल दोस्तों काफ़ी लोग करते हैं कि सर क्या ये ऐसी जाएगी कि नहीं जाएगी, मतलब सुप्रीम कोर्ट की बात करते हैं। अब दोस्तों क्या होगा उस बात में मैं कुछ नहीं कह सकता हूँ। अब डिसीजन किधर आता है वो डिपेंड करेगा। हालांकि ये है दोस्तों, जो पक्ष हारेगा वो सुप्रीम कोर्ट जा सकता है, उसके पास ऑप्शन है। लेकिन अभी उस बात को हम ध्यान में ना रखें। फिलहाल जो मैटर्स है दोस्तों उस पर फोकस हमें करना पड़ेगा। काफ़ी लोग कहते हैं सुप्रीम कोर्ट पर अभी से फोकस करने की जरूरत नहीं। अभी दोस्तों फोकस डबल बेंच पर है। अभी हमारे पास दिवाली से
पहले 8 दिन है, 8 दिन के अंदर बड़ी आसानी से ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा, क्योंकि मैंने कल ही आपको बताया 4 से 5 सुनवाइयाँ होंगी और इससे पहले भी बता दिया था, क्योंकि दोस्तों उस समय क्या था कि 6-7 दिन हमारे पास शेष थे। अब 6 दिनों में जज साहब ने कितने दिन इस केस को सुना? सिर्फ और सिर्फ 3 दिन सुना, 3 दिन इस केस को नहीं सुना। इस वजह से दोस्तों जो है मामला लंबा खिंच गया। तो फिर भी मैंने आपको जो है 4-5 दिन मैक्सिमम दिन दिए हैं, जिससे कि बड़ी आसानी से दोस्तों जो है शिक्षा मित्रों के वकील और साथ में बीएड बीटीसी के वकील अपना सबमिशन पूरा कर लेंगे, क्योंकि हमारे पास दिवाली से पहले 8 दिन का समय शेष है। धैर्य बनाए, पेशेंस रखें। उम्मीद है दोस्तों 19 तारीख से लगातार आप सभी को सुनवाई होगी। इसलिए भी उम्मीद है क्योंकि डेली कॉल जस्ट आई है, एडिशनल नहीं आई है। इसका मतलब एडिशनल के अंदर ही हमारा केस लगेगा और 16 तारीख को दोस्तों केस को लिस्टेड कराने की बात की गई है। तो आप सभी पेशेंस बना करके देखें। इस बार दोस्तों सुनवाइयाँ जब होंगी तो मुझे ऐसी उम्मीद है कि जल्दी से जल्दी ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा, और एक बार जब ऑर्डर रिजर्व हो जाएगा तो पब्लिश होने का बस आप सभी को इंतजार करना पड़ेगा। क्योंकि काफ़ी लोग परेशान हो रहे थे, दशहरे की लंबी छुट्टियां लगने की वजह से छात्रों के मन में था कि सर आगे जो है दिवाली की छुट्टी लग जाएंगी। तो दिवाली की छुट्टी जो लग गई दोस्तों, मैंने आप सभी को बताया शायद 25 से लेकर 29 तारीख से दोस्तों दिवाली की छुट्टियां हैं वो कोर्ट के अंदर लग रही हैं। लेकिन उससे पहले हमारे पास समय शेष है 8 दिनों का, जिसमें दोस्तों बड़ी आसानी से जो है ऑर्डर रिजर्व होने की संभावना है। अब ऑर्डर पब्लिश कब तक होगा उस बात पर दोस्तों आप परेशान मत होइए। तो 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा दोस्तों पूरे देश भर में कल के जब न्यूज़ पे दिखाने के बाद में काफ़ी कुछ दोस्तों छाया था। लगातार दोस्तों इस मुद्दे को लेकर ट्वीट रिट्वीट भी किए जा रहे हैं, और कहीं ना कहीं 69,000 शिक्षक भर्ती परीक्षा जैसे ही कोर्ट से बाहर आएगी तो मुझे ऐसी उम्मीद है जल्द अपनी पटरी पर लौट करके वापस आ जाएगी। दूसरी तरफ यूपी टीईटी 2019 में जो बदलाव किए गए उस पर बात कर लेते हैं। साथ में इस बार टीईटी 2019 की फीस में ही बदलाव किया गया है, वो भी दोस्तों सबसे अहम है। इस पर भी हम थोड़ी सी बात कर लेना चाहते हैं। और साथ में ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों आप लोग शेयर करें, जिससे कि वो फॉर्म को फिलअप कराया जाए। जितने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों उस फॉर्म को फिल करेंगे उतना ही बेनिफिट आप सभी को मिलेगा, बिल्कुल उतना ही एक्यूरेट आंकड़ा दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिलेगा। तो मुझे ऐसी उम्मीद है दोस्तों आप सभी लिंक को शेयर जरूर करेंगे। जहां तक दोस्तों अभी तक 3,000 हुए हैं, मैं चाहता हूं दोस्तों कम से कम 30,000 लोग इस फॉर्म को भरें, तो शायद आप सभी के सामने एक एक्यूरेट आंकड़ा निकल करके आ जाएगा। तो पहले बात करते हैं यूपी टीईटी को लेकर। तो यूपी टीईटी की परीक्षा दोस्तों आप सभी को बताया 22 दिसंबर को होने वाली है। उससे पहले यूपी टीईटी की परीक्षा से पहले मुझे ऐसी उम्मीद है 69,000 तो कंप्लीट बड़ी आसानी से हो जाएगी। बस आप सभी थोड़ा सा पेशेंस बना कर रखें। इस बार टीईटी की फीस दोस्तों 100 रुपये बढ़ेगी, कि यहाँ पे लिखा हुआ 22 दिसंबर को प्रस्तावित उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा के लिए इस बार अभ्यर्थी 100 रुपये अधिक फीस देनी होगी। परीक्षा नियामक अधिकारी कार्यालय की ओर से सरकार के भेजे गए प्रस्ताव परीक्षा फीस बढ़ाने का अनुरोध किया गया। अब की बार सामान्य ओबीसी वर्ग में दोस्तों 600 रुपये की, SC ST कैटेगरी को 400 रुपये देने पड़ेंगे। मतलब दोस्तों आप सभी को सिंपल समझा दूं, जो अनरिजर्व कैटेगरी से होंगे उनको यहाँ पर 600 पे करने होंगे, और बाकी जो दोस्तों जो है रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनको यहाँ 400 पे करने होंगे। पिछले साल 18 नवंबर को हुई टीईटी सामान्य एवं पिछड़ा वर्ग के लिए दोस्तों जो फीस 500-300 रुपये रखी गई थी, जहाँ पे अब 100 रुपये दोस्तों बढ़ा दी गई है। और साथ में यहाँ पे बताया गया 2017 तक 3 साल टीईटी के लिए यहाँ पर बताया गया कि सामान्य व ओबीसी अभ्यर्थी 400 रुपये और SC ST 200 रुपये फीस ली गई थी। इस प्रकार यह लगातार दूसरी वर्ष होगा जब फीस बढ़ाई जा रही है। और साथ में इस बार दोस्तों आप सभी को बताया कि यूपी टीईटी का आवेदन भी काफ़ी अच्छे देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि इन्होंने एक नया मसौदा लॉन्च किया है, मतलब नया आयोग बनाया है। उस आयोग के थ्रू क्या होगा कि आपके जो 1/4 अंक हैं वो जुड़ेंगे। कुछ लोग कह रहे थे सर परसेंटेज जुड़ेंगे, अभी जब मसौदा निकल करके आया था दोस्तों तो उसके अंदर अंक लिखा हुआ था, तो हमने आपको सिर्फ मार्क्स बताए, अपनी तरफ से हम परसेंटेज नहीं बताएंगे। आने वाले समय में दोस्तों सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, किस तरीके से दोस्तों आपकी मेरिट बनेगी। थोड़ा सा आप पेशेंस भी बना करके रखें। यहाँ पर दोस्तों बताया गया कि दशहरा के बाद टीईटी का शासन आदेश जारी होने की उम्मीद है। दिवाली के आसपास ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे। 8 दिसंबर को केंद्रीय मतलब सीटेट परीक्षा कराई जाएगी। 15 दिसंबर को PCS 2019 की प्रारंभिक परीक्षा होने का कारण 22 तारीख को दोस्तों आप सभी का टीईटी 2019 प्रस्तावित किया गया है। तो 22 दिसंबर को दोस्तों आप सभी की परीक्षा होने वाली है, और आज या कल में ही दोस्तों आप सभी के सामने विज्ञापन भी देखने के लिए मिल जाएगा। जैसी भी कोई अपडेट होगी आप सभी को सबसे पहले प्रोवाइड कर दी जाएगी ऑनलाइन अड्डा फॉर स्टडी चैनल के माध्यम से। दूसरी तरफ दोस्तों आप सभी के लिए बात कर लेते हैं नई शिक्षा नीति की तरफ, वो भी दोस्तों जल्द ही लागू होने वाली है। तो नई शिक्षा नीति पर हमने दोस्तों कई राज्यों ने मांगी अतिरिक्त वित्तीय मदद मांगी गई। यहाँ पे दोस्तों यहाँ बताया गया है कब तक लागू होने की संभावना है। नई शिक्षा नीति को नवंबर तक लागू करने का प्रयास में जुटी केंद्र सरकार को कई राज्यों के अतिरिक्त वित्तीय सहायता की मांग की गई है, पर इसके लेकर दोस्तों परेशानी में डाल दिया है। बिहार, आंध्र प्रदेश, दिल्ली, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, पंजाब, राजस्थान जैसे राज्यों ने शिक्षा व खर्च संबंधी प्रावधानों के अमल के लिए अतिरिक्त धन मांगा गया है। लेकिन दोस्तों इस राज्य में अगर बात करूँ, उत्तर प्रदेश का नाम नहीं है, क्योंकि उत्तर प्रदेश के पास या तो
उनके पास बहुत ज़्यादा धन है या फिर वो भर्ती कराना नहीं चाहते हैं, अदरवाइज ऐसा होना चाहिए था। यहाँ पे उनका भी नाम होना चाहिए था। यहाँ लिखा हुआ नई शिक्षा नीति के मसौदे के ज़्यादातर प्रावधानों के अधिकांश राज्यों ने सहमति व्यक्त की है, लेकिन केरल ने इसे निजीकरण व व्यवसायीकरण का बढ़ावा देने वाली बताया। मतलब कहने का दोस्तों कि उन्होंने बताया कि ये जो नई शिक्षा नीति लागू की जा रही है ये कहीं ना कहीं शिक्षा को दोस्तों निजीकरण करने की कोशिश की जा रही है। तो यहाँ पे दोस्तों कहीं ना कहीं जो केरल सबसे बेस्ट है, आप सभी को पता है थोड़े दिनों पहले नीति आयोग की रिपोर्ट आई थी जिसमें दोस्तों यूपी सबसे लास्ट में था और केरल सबसे टॉप पर था। तो उन्होंने भी दोस्तों इसका विरोध किया है। तो इसको लगातार दोस्तों विरोध प्रदर्शन देखने के लिए मिल रहा है नई शिक्षा नीति को लेकर। साथ में जिन राज्यों ने दोस्तों वित्तीय मदद मांगी उन्होंने साफ कहा कि सही है, उनका दोस्तों वित्तीय मदद मांगना बिल्कुल जायज़ है, क्योंकि नई शिक्षा नीति लागू हो जाने से खर्चा जो है काफ़ी बढ़ने वाला है। क्योंकि आप सभी को पता है इसमें एनटीए वगैरह वगैरह दोस्तों लगाए गए हैं, जिसके बाद दोस्तों आने वाले समय में अभी पता चलेगा कि इसके अंदर क्या क्या संशोधन देखने के लिए मिला है। तो फिलहाल दोस्तों इसको कहीं ना कहीं जल्दी से जल्दी लागू करने की कोशिश की जा रही है और नवंबर तक दोस्तों अगर बात चली तो नवंबर के लास्ट में भी दोस्तों लागू हो सकती है। सो गाइस फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। टिल देन टेक केयर, टाटा बाय बाय एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।